आज मैं आपको कलर बनाना सिखाऊंगी। आप सबसे पहले एक कटोरी चम्मच ग्लू और क्रीम कोई भी ले सकते हैं और पाउडर भी कोई भी ले सकते हैं और आपको कलर भी कोई भी ले सकता है। आपके पास लाल कलर कम है तो आप लाल ले सकते हैं, ब्लू कम है तो ब्लू ले सकते हैं। तो चलो मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम ग्लू को बाउल में डालेंगे इस तरह से। देखिए बच्चों, मैंने ये डाल दी है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी पाउडर और क्रीम डालेंगे। देखिए बच्चों, मैंने डाल लिया है। अब हम इसे मिलाएंगे कुछ इस तरह से। मैंने क्रीम भी डाल ली है, आप भी क्रीम मिला लेना, कोई भी डाल सकते हैं जैसे आपकी मर्जी। अब आप मिक्स वेल करते जाएं। अब थोड़ा कलर डालें। कुछ इस तरह से। अब इसे मिक्स करते जाएं। अरे ये तो स्लाइम बन गई भाई। मैं तो मजाक कर रहा था बच्चों, मैं कलर वाला नहीं बनाने वाला था, मैं तो स्लाइम बनाने वाला था। ओ चलो कोई बात नहीं। देखो कैसी स्लाइम बनी है, हाथ में चिपक रही है। हम थोड़ा और क्रीम डालेंगे और फिर मिक्स करेंगे। सो बाय बाय बच्चों। देखो अभी मैंने बताया कि कैसे स्लाइम बनानी होती है, ठीक है? तो आप ये ट्रिक ज़रूर आजमाइएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके बाय।